नहीं हो सकते थे अपनी का। और जैसे ही रुके ना ये वहीं डाल देना भैंस के, फौरन आता है जानवर पे। हवा का थोड़ा सा ये अगर ये काटेगी तो करवाती होगी मालिक। भाई मैं तो हाथ से काटी जा रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम। ये ले फेंको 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 फेंको, नई जगह पे फेंको।